हेलो दोस्तों, एक और वीडियो आप लोगों के लिए किचन एसेंशियल की। हमें आजकल की लाइफ में है कि जल्दी जल्दी काम हो, जैसे मैंने आपको चूल्हे वाली वीडियो में बताया था। तो इसी का एक एक्सटेंशन लो बजट में अगर आप खरीदना चाहें, इसमें आप लोगों को अगर आपको कुछ चीज़ गर्म करनी है तो हम उसको गैस चलाएं, उस पर रखें और उसको फिर उबालें, या फिर उसमें टाइम टेकिंग प्रोसेस है, टाइम लगता है। आजकल हमें चाहिए कि 30 सेकंड में 1 मिनट में हम फटाफट चीज़ों को गर्म करें और मेहमानों के सामने परोस दें। तो उसी का एक एक्सटेंशन है ये माइक्रोवेव ओवन। आप लोग फेमिलियर हैं, ये चीज़ें गर्म करने के लिए यूज़ होता है। बहुत सारी चीज़ें इससे बन भी सकती हैं, बहुत सारी रेसिपीज़ हैं जो इससे बन सकती हैं, वो भी मैं आगे आपके वो वीडियोस में शेयर करूँगी। तो ये देखिए IFP का 23SC3 सीरीज़ का माइक्रोवेव है और उसकी 3 ईयर वारंटी भी है, जैसा कि आप देख सकते हैं इस पर लिखा भी हुआ है 3 ईयर की वारंटी। मतलब अगर आपको कुछ ख़राब होता है तो आप IFP वालों को फ़ोन करिए, वो यहीं पे आके आपके घर पे आके सही करके जाएंगे चीज़ों को। बहुत ही अच्छा लो बजट का ये माइक्रोवेव है और इसकी कीमत है 10,000 के आसपास। जब मैंने ख़रीदा था 6 महीने से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ, तभी मैंने इसका रिव्यू किया है, क्योंकि मैं कोई भी चीज़ ऐसे नहीं करती, पहले मैं उसे खुद यूज़ करती हूँ, उसके बाद उस चीज़ का रिव्यू करती हूँ। तो फटाफट मैं आपको एक डेमो दिखा देती हूँ इसका कैसे यूज़ होता है। यहाँ से हमने इसे ऑन किया, उसके बाद ये देखिए ये इसका मेन्यू है पूरा मिनट्स और सेकंड्स का। अगर आपको मिनट में चीज़ें सेट करनी है, ये ऑटोमेटिकली 1 मिनट लेता है। अगर आपको इसे सेट करना है तो आप इस बटन को प्रेस कीजिए, ये देखिए इसने 2 मिनट कर दी, 3 मिनट कर दी, 1-1 मिनट ये बढ़ाता जाता है। जिस तरीके से आपका खाना है, जिस तरीके से आपको उसे गर्म करना है, क्या चीज़ है, उसके हिसाब से मिनट सेट कर सकते हैं। अगर आपको सेकंड सेट करनी है तो यहाँ से प्रेस कीजिए, ये देखिए सेकंड बढ़ती जा रही है। पूरा मेन्यू इस पर लिखा हुआ है। केक, रीहीट, टी, कॉफ़ी, पिज़्ज़ा, बेबी मिल्क, आप सब कुछ इसे कर सकते हैं। और यहाँ से आप इसे स्टार्ट करेंगे तो ये चल जाएगा, अगर स्टॉप करेंगे तो ये बंद हो जाएगा। तो मैं इसे कर रही हूँ स्टॉप और इसने ऑटोमेटिकली 1 मिनट ले ली। जब आप स्टार्ट करेंगे तो ये 30 सेकंड के लिए अपने आप ही देखिए ये अंदर इसके सामान घूम रहा है और ये 30 सेकंड तक अपने आप चलता रहेगा और उसके बाद 30 सेकंड के बाद खुद ही स्टॉप हो जाएगा। तो दोस्तों ये था एक लो बजट का बहुत ही अच्छा माइक्रोवेव। इसका रिव्यू बहुत ही अच्छा है। अगर आप इसे खरीदना चाहें तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी लिंक के साथ, वहाँ से आप देख सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, शेयर कीजिए मेरी वीडियो को और अच्छे से रहिए और मेरी नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए। बाय बाय।